हेलो, गुड मॉर्निंग। यूज़ ऑफ साउंड वॉवल ई वाले वर्ड्स आपने स्पेलिंग लर्न कर सुनाते हुए आपने वीडियो सेंड करनी है। साउंड ऑफ वॉवल ई। बेल आप लिखोगी BELL बेल। मैम बोलेंगे नेस्ट, NEST नेस्ट। SENT सेंट। बेल्ट BELT बेल्ट। मेल्ट MELT मेल्ट। रेंट RENT रेंट। कैंट KENT कैंट। टेल TELL टेल। फीट FEET फीट। मीट MEET मीट। नीट NEAT नीट। हीट HEAT हीट। ट्री TREE ट्री। फ्री FREE फ्री। आपने इन साउंड ऑफ वॉवल ई वर्ड्स को स्पेलिंग लर्न करते हुए, स्पेलिंग सुनाते हुए आपने इसकी वीडियो सेंड करनी है। ओके।